एक हरे भरे अंगूर के पेड़ पर एक प्यारा सा कबूतर रहता था। उसने वहाँ एक छोटा सा घोंसला बना रखा था जिसमें उसके 3 नन्हे नन्हे बच्चे थे। एक दिन उस पेड़ पर एक तोता आया। तोते ने भी वहीं एक टहनी पर अपना घोंसला बना लिया। उसके घोंसले में 2 अंडे थे। कबूतर और तोता अच्छे पड़ोसी बन गए। एक दिन कबूतर दाना लेने चला गया। तभी अचानक मौसम बिगड़ गया और तेज बारिश होने लगी। तोता घबरा गया, लेकिन जैसे ही उसने देखा कि कबूतर के बच्चे अकेले हैं, वह तुरंत उड़ा और उनके पास गया। उसने अपने पंख फैलाए और कबूतर के बच्चों को बचाने की कोशिश की, पर तेज हवा इतनी जोरदार थी कि कबूतर का घोंसला टूटकर नीचे गिर गया। अंडे फूट गए। जब कबूतर वापस लौटा और यह सब देखा तो उसका दिल टूट गया। तोते ने उसे सब कुछ बताया। कबूतर की आंखों में आंसू आ गए। ये क्या दोस्तों, आपने कबूतर के लिए लाइक सब्सक्राइब नहीं किया?